हेलो व्यूवर्स, आज मैं आपको एक हाथ से बनाया हुआ वेल्डिंग मशीन दिखाऊंगा। सबसे पहले इसने एक पेंसिल ले लिया, उसको ऊपर से कट कर दिया। कट करने के बाद इसने 2 स्क्रू इसके साथ जोड़ दिए। उसके बाद अभी बैटरी के प्लस वाली साइड एक स्क्रू के साथ जोड़ेगा और एक पावर बटन बैटरी के साथ कनेक्ट कर देगा। अब ये वायर बैटरी के माइनस वाली जगह पे एडजस्ट कर देगा। अब दूसरी वाली वायर इसी स्क्रू के नीचे से कनेक्ट करेगा। वेल्डर रेडी है, ये काम भी कर रहा है ना कमाल की चीज़। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिए।